नमस्कार दोस्तों एंड हेलो एवरीवन। अभी एक आरटीआई रिप्लाई आया है एंड टेलीग्राम ग्रुप में किसी ने शेयर किया, तो देखते हैं इससे। इट्स रिगार्डिंग योर अटेंडेंस इन CHSL 19 एंड MTS 2020। CHSL 19 में जो आपका स्किल टेस्ट हुआ उसके अटेंडेंस, और MTS 2020 का जो आपका पेपर 1 हुआ उसके अटेंडेंस। तो इसमें जो आपको अटेंडेंस बताई जा रही हैं वो है कि उनके कुछ क्वेश्चंस थे। पॉइंट हाँ 1 हाँ एंड हाँ 2, बिल्कुल। कैटेगरी वाइज डाटा ऑफ अपेयर्ड कैंडिडेट्स आर नॉट मेंटेन बाय CPIO। तो कैटेगरी वाइज तो डाटा नहीं है, बट जो ओवरऑल कैंडिडेट्स अपीयर हुए हैं वो हुए हैं आपकी 19,240 इन CHSL 19 स्किल टेस्ट, जो कि हुआ था आपका 3 नवंबर 2021 को। और टोटल 15,72,955 कैंडिडेट्स, 15,72,955 कैंडिडेट्स अपीयर हुए हैं इंटेस्ट 2020 में। तो ये आपका डाटा है जो RTI से आया है एंड आई होप ये ट्रू हो, क्योंकि RTI मैंने नहीं लगाई है, किसी और ने लगाई होगी मे बी। एंड किसी और यूट्यूब चैनल पे भी आपने देखी मे बी। ये हमारे ग्रुप में शेयर हुई है एंड ये मैंने आप तक पहुंचाई है। आप चाहे तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं, वहाँ पे आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एंड इसके रिगार्डिंग क्या कट ऑफ पे असर होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है, उसके बारे में जल्दी हम एक वीडियो में बात करेंगे। एंड हमने एक पोल कराई थी कि आपका नंबर ऑफ अटैम्प्ट्स क्या रहा है, तो उसके बारे में जल्दी एक वीडियो आने वाली है, मे बी कल या परसों आ जाए। तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें एंड सब्सक्राइब टू अवर चैनल, प्रेस द बेल आइकन। धन्यवाद, बाय बाय, जय हिंद।